अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जाऊँ। दोस्तों पापा की परियां जितनी भी पढ़ लें, जितनी तरक्की कर लें, जितना डिग्रियां ले लें, लेकिन असल डिग्रियां इनको आके इनके ससुराल में मिलती हैं। नंबर 1 पे जो इनको डिग्री मिलती है वो है बर्तनालॉजी। बर्तनालॉजी में इनके 100% नंबर आ जाते हैं। नंबर 2 पे इनको जो डिग्री मिलती है वो है एस्ट्रोलॉजी। एस्ट्रोलॉजी में अगर इनका मूड ठीक है तो 100% नंबर है, अगर मूड ठीक नहीं है तो 30% नंबर आते हैं। नंबर 3 पे इनको जो डिग्री मिलती है वो है पकालॉजी। पकालॉजी में भी ये फिट रहती हैं, बल्कि एकदम फिट रहती हैं, लेकिन अगर इनके दिमाग की कोई रग हिली हुई है तो नमकालॉजी और मर्चालॉजी भी ज़्यादा हो सकती है। दोस्तों नंबर 4 पे आता है सफियालॉजी। सफाइयालॉजी में ये 100% रहती हैं। नंबर 5 पे दोस्तों इनको जो डिग्री मिलती है वो है कपड़ा धुलवालॉजी। कपड़ा धुलवालॉजी में भी ये फिट रहती हैं, लेकिन कभी कभी अगर मूड का बेड़ा गर्क हो चुका हो तो काफ़ी सारे दगियालॉजी भी रह जाते हैं। दोस्तों इन सारे सब्जेक्ट्स में ये परफेक्ट आती हैं, मतलब 100/100 भी आ जाते हैं, लेकिन खामोशियालॉजी में इनकी सप्ली आ जाती है। खामोशियालॉजी में ये कभी पास नहीं हो सकती, कभी टॉप नहीं कर सकती। पापा की परियों से गुजारिश है कि खामोशियालॉजी सब्जेक्ट पे आप लोग अगर गौर व फिक्र करें तो आप यहाँ से भी अच्छे नंबर ले सकती हैं। बाकी बेस्ट ऑफ लक, बाकी नंबर आपके अच्छे हैं, लेकिन खामोशियालॉजी पे आपको गौर व फिक्र करना चाहिए।